Welcome back to my vlog, guys. I know you guys have missed me. I'm so sorry, guys. मैं थोड़ी busy थी और बहुत दिन से मैंने videos नहीं बनाया. I'm so sorry. तो उसके लिए मुझे माफ़ कर दो. तो आज मैं लेके आई हूँ, जैसे आप लोगों को thumbnail से पता चल गया होगा, title से पता चल गया होगा, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए मेरा room tour. सी हाउस टूर में नहीं बोलूँगी क्योंकि मैं पूरा हाउस नहीं दिखाने वाली हूँ. तो मैं दिखाऊँगी मेरे सिस्टर का और मेरा रूम, और सिस्टर होलीवी का रूम दिखाने वाली हूँ स्टार्टिंग, और उसके बाद मैं अपना रूम दिखाऊँगी. तो आप लोग रूम को अच्छे से देख लीजिएगा कैसे रहती हूँ मैं आप लोगों को. छोटा सा रूम है हम लोगों का, छोटा सा घर है, तो थोड़ा आप लोगों को झलक दिखा देती हूँ. दीदी का रूम थोड़ा डिटेल ही नहीं दिखाऊँगी क्योंकि वो नहीं है, तो ऐसे दिखा देती हूँ ऊपर ऊपर से. तो फिलहाल मेरा बड़ा वाला भाई रह रहा है क्योंकि वो अभी दिल्ली में है, तो मैं थोड़ा सा हल्का सा दिखा देती हूँ. चलिए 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 चलिए. तो ये रहा मेरा दीदी का रूम. दीदी होलीवी का रूम है ये. तो बोला दीदी होलीवी का रूम से हम यहाँ जाने थे. तो छुतु आसे होलीवी स्वीट पार थके एंड तैला बेड और मजल्ला फोटो दुटा लाइट लगे ना से एंड এতে মোলা ভাই বড় স্পিকার খান ইউ নো লাইক এতিয়া তো মোলা ভাই বয়স না তো কারণে মানে মেসি বা লেতরা মতাহান কি বয় আপনি হান বি জানে তো ইনি না বয়সে অ্যান্ড ইদো দিদি মাতা ইঞ্জো কিনি না রাখিছে আর এতে মোলা ভাই বড় তাইলা তাইলা কাপড় এতে হ্যাং করে রাখিলছে ও তাইলা রুম নিছে না বয়সে এতিয়া তো অ্যান্ড ভিউ তে এতে রুম আপনি কে দেখাই দিব আমি হান কে দিস ভিউ ইজ সো বিউটিফুল এতে বড় ইনি না বলা তাইনি আর কোনো ভাবনা বেশি করে থাকে এতে বলি না. তো এটা তেলা রুম বড় ভিউ এটা আছে. তো আর এতে তেলা ড্রেসিং গুলো রাখি না আছে, তেলা ড্রেসিং টেবিল. আর এতে মোলা ভাইলা ভাই কারণে তাই গানা গাই থাকে, এই কারণে তাই কারণে মাইক খান কিবোর্ড খান সব রাখি দিয়ে না আছে. তো আর আর তাইলা এই তো ব্যাগ আর তেলা সামান খান আর এই তো খুলিব না নুখুলিব না জেনে খুলি দিছে তাই সামান খান এতে রাখে. ও গাইস বেশি ডিটেলি যাইলে তো দিদি মোকে গালি দিব পারে. দিস ইজ দ্য ওয়াশরুম, এতে ওয়াশরুম রাখে, তাইলা ওয়াশরুম আছে. অ্যান্ড আর এতে কাপড় খান তাইলা শুজ খান এতে রাখে. And this is, I think, locked as a Taila cupboard. So, detail in Ajabo Gina, sub detail in Jajeshe. So, this is her room. I hope you guys like it. SCP Dalina Setai, Demo Potato SC Lagap Nihanbi Jane. So, that's it. So, guys, Didila room to Iman Taki, the Kaole. ডিটেইল না যাও কেন বেশি ডিটেইল যাও কেন দরওয়াজা বি খুলি সাইছে কবাটলা খুলো বাড়না তালা মারনা আছে. সো নাও লেটস গো টু মাই রুম. সো রুম লা বাহারে আর রুম লা বাহারে মই এতে রাখি না আছে এতে বই গিনা কফি খা তো বেস্ট. সো ভালো রুম দে যাও লেটস গো. মোলা দরওয়াজাতে এটা লাগাই না আছে. এন্ড নাও ওয়েলকাম টু মাই রুম. সো মোলা বেস্ট পার্ট দেখাও. ফার্স্ট মোলা বেস্ট পার্ট টু দিস ওয়ান ইটু আছে. সো দিস ইজ মাই বেস্ট পার্ট. মই কিবা যোগা খান কৰো বুলিবি এতে মেট লাগাই না মই যোগা কৰে. এন্ড মই দিস টাইম ইটু লাইট খান মই ডালিছে ব্লু লাইট ডালিলে থাকিছে হলেও মই এইটো ব্লু লাইটটো মই ওলাই দিছে কেলে মানে ব্লু লাইট বোৰ হৈছিলে মই আৰু এইটো কাৰণ ক্ৰিম ড্ৰিম কেচাৰ কাৰণ মই ঢালিছে আৰু এইটো মই দিছ টাইম বাৰু কিনি না ৰাখা লাগিছে আৰু এইটো এইটো কাৰণতো আপুনি মই লাৰুম দে মানুহ খান আহিছোঁ কেলে পিছে বহি খাই এইটো চাই কিনে হে তো মই ট্ৰেইনিং লোৱা দাম দে মইলা এইটো খান এতে ৰুম দে ৰাখি না থকা তো চাই না মই বহি খাই হ'লে মই নিগা ৰাখি দে এণ্ড দেন এইটো মই আছে আর এই মই আছে আর এই মহিলা বেস্ট পার্ট রুম লা বেস্ট পার্ট এই আপনি আনকে দেখাই দিছে. দিস ইজ মাই বেস্ট স্পেস এন্ড মাই সেকেন্ড বেস্ট স্পেস ইজ দ্যাট সাইড বাট লেট মি শো ইউ দিস সাইড ফার্স্ট.
तो दिस इज शूज कन रखे देखिए सब यहाँ सो एंड ऊपर थका दो बैग्स मोला बैग खान छोटो मोटो बैग खान मैं सब इतने रखी दे बैग्स खान रखी ना से और मैं ऐसे दो मैं लगा कबर्ड बेसि मेसी ऐसे बता शो यू गाइस दिस इज माय कबर्ड माय कबर्ड वेरी मेसी गाइस वेरी मेसी एंड ऐसे ऐसे कपड़ों तो बेसि आसे मैं मिसा मुझे कपड़ों बेसि किनी थके तो एंड इतु आसे इतु एंट्रेंस आसे देन और कि दिखाई दिव एफाले दिखाओ पड़े ड्रेसिंग टेबल आसे तो स्टॉक करके रखते हैं हम तो वही है और क्या दिखाओ फिर एंड यहाँ पे कुछ कुछ बहुत सामान स्टॉक करके रखा हुआ है आई हैव सो मेनी थिंग्स इतना स्टॉक करके रखता है पता नहीं चलाता तो नहीं है लेकिन स्टॉक में रहता है एंड यहाँ पे कभी कभी ऐसे बैठ के सोचती हूँ कुछ कुछ सोचना हो तो कभी कभी यहाँ पे बैठ जाती हूँ और मम्मी के साथ गप्पे मारती हूँ और ये डॉल किसी ने मुझे गिफ्ट किया था तो ये डॉल भी बहुत प्यारा डॉल है मेरे जैसा तो ये भी मेरा रूम का एक शान है मुझे बहुत अच्छा लगता है ये और नेक्स्ट दिखाती हूँ आप लोगों को यहाँ पे ये मेरा बेड ये है मेरा बेड और मेरे बेड के सामने रखा है ये चीज़ यहाँ पे भी बहुत मैसी है गाइस सीरियसली बहुत गंदा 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 ये किसी ने दिया था अभी तक रखा हुआ है और यहाँ पे नीचे में क्या है नीचे में तो कुछ नहीं है ऐसे ही सो और ये फूल के बारे में बताती हूँ ये मेरा फ्रेंड और हम दोनों ने किसी ने ऐसे ही हम दोनों ने बैठ के बनाया था फ्लावर पॉट जैसा अभी तक है मेरे रूम में और क्या है यहाँ पे बॉटल वाटर बॉटल रखा हुआ है और ये पक्का निकू ने लेके आया है ये फैन का मेरे निकू नेफ्यू ने रखा होगा एंड दिस इज माई बेड गाइस यहाँ से दिखा दो यहाँ से वहाँ से This is my bed, my comfort space. ये मेरा बहुत ही comfort space है तो I'll tell you guys. This bed is very expensive. तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ टूर दे रहा है इसे मैं डिटेल आप लोगों को बताती हूँ My this bed cost me 45,000. ये वाला bed. और इसका जो ऊपर है इसका जो पर मैट्रेस जो है उसका भी ज़्यादा लगा 18 टू 19 के तो मुझे ये बेड बहुत ही पसंद है मैं क्या ही बताऊँ इस बेड का मतलब स्टोरी अगर मैं सोचूँ ना एक टाइम मुझे बहुत ऐसे बेड बहुत पसंद था लेकिन मुझे ये लंबा वाला चाहिए था जैसे मेरे दिल्ली में है लेकिन यहाँ पे मिला नहीं तो ये लोग के पास ये था बट इट कॉस्ट मी 45,000 ऐसे लिया और दिल्ली में बहुत चीप में मिल जाते हैं अराउंड 15,000 20,000 में इतना अच्छा बेड मिल जाता है आपको मैट्रेस का फिनिशिंग के साथ बट मुझे ये बहुत अच्छा लगा तो मैंने इसका प्राइस भी आप लोगों को बता दिया फिनिशिंग दिख सकते हैं इधर देखो इधर दिखा दो दिख रहा है इधर दिखाओ अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी दिस इज माई ब्यूटिफुल लैम्प एंड यहाँ पे ये मेरा एयरपोड्स ये मेरा फोन ये चार्जर और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैंने जो काजीरंगा से लेके आया था दिख रहा है ये काजीरंगा से लेके आया था ये रखा हुआ है मतलब मैंने मेरे घर में ऐसा बहुत है लेकिन यू नो रूम में ज़्यादा नहीं रख पाई क्योंकि दिस टाइम मुझे टाइम नहीं मिला और मेरे सिस्टर का भी वो भी बहुत बिजी था तो मैंने खुद प्लग करके इधर मैंने इंडोर वाला ऐसे लगा के रख दिया और यहाँ पे एक आर्टिफिशियल है ये मैंने सुना है ऐसे प्लांट रूम में रखने से अच्छा ऑक्सीजन प्योरीफाई होता है ऐसा कुछ सुना है इसलिए मैंने रख दिया और ये है हॉर्नबिल का ऊपर ये भी मैंने काजीरंगा से लिया है और ये देखो
ये देखो मैं इसको खोल के दिखाती हूँ, ये मेरा बालकनी का साइड है, ऐसे चल रहा है। तो बालकनी इतना खास नहीं है वैसे दोस्तों, तो ये बालकनी इतना खास नहीं है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ से व्यू इतना ज़्यादा खास नहीं है, बट इट्स ओके। कम इधर थोड़ा, इधर थोड़ा दिखा दो। ये मेरा फोटोज है, फोटोज, और यहाँ पे ऊपर एसी है, एसी के सामने मैंने रखा हुआ है। एंड और यहाँ पे फोटोज़ है, यहाँ पे मैंने ऐसे मैसी करके लगा दिया, मुझे लगाना नहीं आया, मैंने अमेजोन से मंगा के ऐसे एकदम मैसी करके रखा हुआ है। इग्नोर दिस पार्ट। नाउ कम टू दिस पार्ट, विंडो साइड। ये भी बहुत मेरे लिए ये विंडो साइड बहुत ही अच्छा लगता है मुझे, तो मैं भी ये भी दिखा देती हूँ आप लोगों को खोल के। वैसे आप लोगों ने तो देख ही लिया मेरा बाहर इतना अच्छा व्यू नहीं है, कंस्ट्रक्शन चल रहा है बिल्डिंग उठाने का, तो इतना मैसी है। तो इसको बंद कर देते हैं, और एक ये खुलता है और ये खुलता है, ये नहीं खुलता है, ऐसे ही है। और अभी ये पार्ट, मुझे ये पार्ट वो पार्ट है, ये है हीटर ठंडे टाइम में चलाने के लिए, और ये है किसी ने गिफ्ट किया था मुझे, और ये भी मेरे फ्रेंड ने गिफ्ट किया था मेरे बर्थडे में, मेरे दोस्त ने गिफ्ट किया था। और ये मैंने काजीरंगा से लाया, और यहाँ पे है मेरा छोटा सा टीवी, जिसे आप लोग देख सकते हो, और यहाँ पे मेरा वॉच रखा हुआ है, यहाँ पे मेडिसिन क्या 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 कुछ कुछ रख देते हैं। और मैं मेरा छोटा सा दुकान दिखाती हूँ, दुकान यहाँ पे खाने का सामान पूरा रखती हूँ मैं, चिंगम का दबा देखो। मैं एक्चुअली जब मैं जिमापुर आ जाती हूँ तो क्या करती हूँ, मतलब सुपारी ये सब खाने लग जाती हूँ ना, तो पान नहीं तो सुपारी ऐसे खाने लग जाते लोगों को देख देख के। तो मैंने क्या किया, हैप्पीडेंट लेके एक पैकेट लेके रख दिया, और इसमें निकाल के मैं खाती रहती हूँ, तो रखा हुआ ख़त्म नहीं हुआ, जब से आया है तब से यही खा रही हूँ मैं। तो एंड दिस इज माई एलेक्सा, हाउ आर यू? आई एम क्वाइट फाइन, थैंक्स फॉर आस्किंग। ये भी मैंने वहां से लिया है, काजीरंगा से। तो और यहाँ पे मैंने मेरा फोटोज लगाया हुआ, मेरा रूम में फोटोज बहुत है मेरा, और ऊपर मैंने कैंडल्स, ऊपर मैंने यहाँ पे कैंडल्स रखा हुआ है। और ऊपर जब मैं थाईलैंड गया था तो थाईलैंड से मैंने ये खरीद के लेके आया, ये लास्ट टाइम मैं जब थाईलैंड से आया था तभी खरीद के लेके रखा। ऊपर भी एक है, दिख नहीं रहा, मतलब यहाँ पे फ्रेम है एक। और मैंने ये भी दिस टाइम मैंने जब वापस यहाँ आया था तभी खरीद के रखा। यहाँ भी ये तीन चीज़ें हैं, और यहाँ पे फोटोज है, ये दिख दिया हाँ, और यहाँ पे फोटो का ये दिखाया, ये पार्ट दिखाया फोटोज का, दिख गया ना मेरे यहाँ पे फोटोज है, मैंने खूब बहुत सारा फोटोज रखा हुआ है। और यहाँ पे भी है पूरा मेरा फोटो से ही ये रूम भरा हुआ है, ऑनेस्टली यहाँ पे भी है, यहाँ पे मेरा फोटोज पूरा भरा पा रहा है गाइस। सो गाइस, तो मैं थोड़ा सा झलक दिखा देती हूँ वॉशरूम, ठीक है, वॉशरूम का झलक दिखा देती हूँ। ये रहा मेरा वॉशरूम, छोटा सा है, क्यूट सा। तो ये छोटा सा मेरा वॉशरूम है, बस यही है दोस्तों। तो आप लोगों को रूम टूर बता रही थी, तो हो गया। सो दोस्तों, एज यू ऑल कैन सी, मेरा रूम टूर खत्म हो गया है। तो
तो गाइस जैसे आप लोगों ने देख लिया, वैसे आप लोग मेरा रूम पूरा देख चुके हो। मैं जैसे व्लॉग बनाती हूँ तो मेरा पूरा रूम दिखते है, फिर भी मैंने आज दिखा दिया। और आप लोगों को एक चीज बताती हूँ, मैं ये रूम टूर मैंने बहुत हड़बड़ी में बनाया, बहुत ही ज्यादा हड़बड़ी, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था। कुछ दिनों से मैं बहुत ही ज्यादा बिजी थी, इसलिए मैं नहीं बना पा रही थी कुछ भी वीडियो। लेकिन मैंने आज, चलो मैंने सोचा कि रूम टूर तो देना ही पड़ेगा। हाउस टूर नहीं दे पाए, सॉरी, क्योंकि मम्मी पापा लोग कम्फर्ट नहीं है। और एक होते ना कि मम्मी पापा लोग का रूम ठीक है, लेकिन वो लोग का कम्फर्ट जोन से मैंने पूछा था, लेकिन कम्फर्ट नहीं है, तो ऑब्वियसली मैं उन लोग का कम्फर्ट जोन को मैं डिस्टर्ब नहीं कर सकती। तो इसलिए मैंने भाई लोग का भी नीचे नहीं दिखाया, नीचे का पूरा कुछ भी नहीं दिखाया, किचन रूम, लेकिन ऊपर का पार्ट मैंने दिखा दिया। आई होप यू गाइस लाइक दिस वीडियो। अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करना और सब्सक्राइब जरूर करना। और आप लोगों को एक गुड न्यूज देती हूँ, गुड न्यूज या बेड न्यूज होगा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं जा रही हूँ वापस दिल्ली। मेरे लिए तो बैड न्यूज है, गुड न्यूज होगा दिल्ली वाले के लिए, जो मेरे को पहचानते हैं दिल्ली में, मेरे फ्रेंड्स लोगों के लिए। यस गाइस, आई एम गोइंग बैक ऑन 15th, दिस कमिंग संडे। तो मैं ये कमिंग संडे को वापस जा रही हूँ दिल्ली। तो यहाँ पे जितने दिन भी मैं रहा दिमापुर में, सीरियसली आई रियली एंजॉयड, मैं बहुत अच्छे से रहा, मम्मी पापा को बहुत अच्छे से टाइम दिया, मेरे नेफी को टाइम दिया। मैं बहुत मिस करूंगी उन लोगों को, क्योंकि मैं अभी जाने से मैं जल्दी वापस तो आऊंगी नहीं, जितना मुझे पता है। जब कुछ इमरजेंसी नहीं तो कुछ नीड होगा तभी मैं आ सकती हूँ, नहीं तो मैं इतना जल्दी नहीं आ सकती, क्योंकि आप लोगों को पता है आना जाना का खर्चा बहुत होता है। सो मुझे नहीं लगता मैं जल्दी आ पाऊंगी, बट आई विल मिस दिमापुर फॉर श्योर। तो यही था, मैं जल्दी जा रही हूँ, डेट 15 को जाने वाला जर्नी दिखाऊंगी दिमापुर टू दिल्ली। ट्रैवल वीडियो में आपको दिखाऊंगी पक्का। उस टाइम में थोड़ा इमोशनल भी हो जाऊंगी, क्योंकि घर छोड़ के जाने का बुरा तो लगता ही है सबको, है ना। फिर भी मेरा घर उधर भी है, तो ऑब्वियसली मुझे जाना तो पड़ेगा। तो यही बात है गाइस, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आई होप यू गाइस एंजॉय वॉचिंग दिस वीडियो, आई होप आप लोगों को अच्छा लगे। कॉमेंट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब जरूर करना, और आई एम सॉरी इतने दिन से वीडियो नहीं बना पाई। तो सी इन माई नेक्स्ट व्लॉग, 15 को व्लॉग आएगा जर्नी का दिमापुर टू दिल्ली, तो 15 को व्लॉग देखना मत भूलना। सी यू एंड आई लव यू गाइस, लॉट्स ऑफ लव, और ऐसे प्यार करते रहना, और मिलते हैं अगले व्लॉग में। टिल देन टेक केयर, हैव अ गुड टाइम, लॉट्स ऑफ लव गाइस, बाय एवरीवन, बाय।